हेलो गाइस, वेलकम टू माय न्यू चैनल। आपका इस नए चैनल में स्वागत है और आप इस चैनल को सब्सक्राइब, कमेंट, लाइक से भर दीजिए, शेयर से भर दीजिए। और हम आज आपका कुक ऑल इवेंट्स पुलाव बनाने वाले हैं। आज हम मटर पुलाव बनाने वाले हैं गाइस। सो आप इसकी रेसिपी देखिए और ज़रूर ट्राई कीजिए घर में। और हम घर की चीज़ों से बना रहे हैं। सो हम अभी आप देखिए। तो देखिए, अभी स्टार्ट कर रही हूँ। और ये मसाला थोड़ा सा इसको हीट होने देंगे, फिर इसमें मीडियम टेम्परेचर पे। इसमें सिर्फ सरसों का तेल यूज करना और कोई सा तेल नहीं। अभी रुक लो, पानी गाइस देखो, इसमें हम ऑयल डालेंगे, देख सकते हैं आप लोग, सब कुछ देख ही रहे हैं। फिर इसको थोड़ा सा गर्म होने दीजिए। फिर इसमें हम डालेंगे जीरा राइस बनाए तो जीरा तो जानना जल्दी है ना। मटर पुलाव बना रहे जीरा राइस। हाँ, तो उसमें जीरा भी डालेंगे।